यस Am I सर, audible to? यस सर, And PPT is visible to all? यस सर, यस सर. Let's start the session today. In the previous sessions, we have discussed what is accounting, what is the principles of accounting, what are the conservations of accounting, what do you mean by bookkeeping, what is the difference between bookkeeping and accounting. What are the types of accounting? What are the objectives of accounting? ठीक है, तो टुडे सेशन वी हैव डिस्कस अबाउट जर्नल. इट इज नोन एज प्राइमरी बुक ऑफ रिकॉर्डिंग. जर्नल इज ऑल्सो नोन एज प्राइमरी बुक ऑफ रिकॉर्डिंग. तो सबसे पहले जब मतलब जर्नल यूज करते हैं तो हमको बेटा सबसे पहले क्या मालूम होना चाहिए कि व्हाट आर द टाइप्स ऑफ अकाउंट्स, व्हाट इज एन अकाउंट एंड व्हाट आर द टाइप्स ऑफ अकाउंट्स. बिकॉज वी डन आर जर्नल एंट्रीज थ्रू अकाउंट्स, तो वी हैव टू नो व्हाट इज द मीन ऑफ अकाउंट एंड व्हाट आर द टाइप्स ऑफ अकाउंट्स. तो व्हाट इज एन अकाउंट? An account is a record in accounting system that tracks the financial activities of a specific asset, liability, equity, revenue or expenses. These records increase and decrease as the business events occurs throughout the accounting period. What is an account? Account is a record of accounting system that tracks the financial activity of specific asset, liability, equity, revenue or expenses. It means if you have a transaction regarding purchase of an asset, if you have a transaction regarding sales of goods, purchase of goods, ठीक है, if you receive some income from anywhere else, or if you did some expenses for the business, you record all those transactions in the specified account. ठीक है? These records increase and decrease as the business events occurs throughout the accounting period. ठीक है, तो जो भी हमारे transactions हैं ये हमारे increase और decrease होते रहते हैं, मतलब इनका जो balance है या जो इनका amount है कभी debit होगा कभी credit होगा as per the accounting events or business events occurs during the accounting period. So ye to hamara account ho gaya. Account is a record in accounting system that tracks the financial activities of a specific assets, liabilities, equity, revenue or expenses, and these records increase and decrease as the business events occurs throughout the accounting period. Next topic is types of account. What are the types of accounts? So in accounting we have the three types of accounts. First one is personal account. Personal account can be classified into three separate parts: natural personal account, artificial personal account and representative personal account. Second is real account. Real account can also be classified into two accounting system, that is tangible real account and intangible real account. And second one is nominal account. ठीक है, तो ये हमारे टाइप्स ऑफ अकाउंट है. तीन टाइप्स के अकाउंट है हमारे. एक है पर्सनल अकाउंट. पर्सनल अकाउंट के तीन पार्ट्स हैं: नेचुरल पर्सनल अकाउंट, आर्टिफिशियल पर्सनल अकाउंट और रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट. और इसके बाद होता है रियल अकाउंट. रियल अकाउंट के दो पार्ट्स होते हैं, एक होता है टेंजिबल रियल अकाउंट और एक होता है इनटेंजिबल रियल अकाउंट, और तीसरा होता है हमारा नॉमिनल अकाउंट. तो ये हमारे बेसिक एलिमेंट्री मेथड्स हैं जो हमारे अकाउंटिंग में हम यूज करते हैं, जिसके बिना हम अकाउंटिंग की शुरुआत नहीं कर सकते. जैसे हम कोई भी सब्जेक्ट पढ़ते हैं तो उसके कुछ फंडामेंटल्स होते हैं, वैसे अकाउंट्स के फंडामेंटल में सबसे पहला ही नाम अकाउंट्स का आता है. तो अकाउंट्स के बारे में हमें जानकारी होनी चाहिए. बिना अकाउंट्स के जानकारी के हम अपने ट्रांजेक्शन को रिकॉर्ड नहीं कर सकते. तो ये तीन तरीके के अकाउंट्स हो गए. अब इनको मैं एलेबरेट करता हूँ कैसे इनमें क्या क्या चीजों को हम लोग इंक्लूड करते हैं. तो देखिए, सबसे पहले आता है पर्सनल अकाउंट. एज द नेम सजेस्ट, पर्सनल अकाउंट आर
the ones that related with individuals, companies, firms, groups of association, etc. These persons could include natural persons, artificial persons, or representative persons. Natural persons. These accounts related to the natural persons, such as any individual, Veer, Aryan, Kareen, etc. Artificial accounts. These accounts related to the companies and institutions, such as Kapoor Private Limited, Booker's Club account. ठीक है, तो ऐसी कोई भी अकाउंट जो बेटा किसी पर्सनल से नेचुरल पर्सन से रिलेटेड होते हैं उन्हें नेचुरल पर्सनल अकाउंट में इंक्लूड करते हैं, जिसमें किसी भी पर्सन का नाम आ सकता है। और दूसरे वो होते हैं जो कि आर्टिफिशियल पर्सनल अकाउंट्स होते हैं। आर्टिफिशियल पर्सन कौन होते हैं? द पर्सन विच आर क्रिएटेड बाई द लीगल प्रोसीडिंग्स और इन विच आर इक्वल टू द एज अ नेचुरल पर्सन इन द आई ऑफ लॉ, उन्हें हम आर्टिफिशियल पर्सन कहते हैं। तो इनके अकाउंट और नेचुरल पर्सनल अकाउंट को भी हम पर्सनल अकाउंट में कंसीडर करते हैं। अब आती है रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट की बात। रिप्रेजेंटेटिव पर्सनल अकाउंट क्या होते हैं? तो देखिए, अभी मैंने आपको नॉमिनल अकाउंट बताया था। नॉमिनल अकाउंट क्या होता है? नॉमिनल अकाउंट आर दोज अकाउंट्स विच आर रिलेटेड टू द इनकम, एक्सपेंसेस, प्रॉफिट और गेन्स रिलेटेड टू द बिजनेस। कोई भी ऐसे अकाउंट जो बिजनेस की इनकम से, एक्सपेंसेस से, प्रॉफिट से या लॉस रिलेटेड है, उनको क्या कहते हैं? उनको हम नॉमिनल अकाउंट कहते हैं। और किसी भी नॉमिनल अकाउंट के आगे अगर कोई प्रीफिक्स लग जाए, प्रीफिक्स जानते हैं आप लोग क्या होता है? प्रीफिक्स किसे कहते हैं मालूम है? एनीथिंग व्हिच इज पुट ऑन वेरी स्टार्ट ऑफ द वर्ड, स्टार्ट ऑफ द एनी, यस। जैसे आई शुड से, जैसे मान लीजिए अभी आपको मैंने एग्जांपल दिया एक्सपेंसेस का, तो कोई एक ऐसा एक्सपेंसेस जो हमारे बिजनेस रिलेटेड हो बता सकते हैं? कोई भी ऐसा एक्सपेंसेस जो बिजनेस रिलेटेड होगा? ट्रैवलिंग, राइट? ट्रैवलिंग आल्सो इज पार्ट ऑफ ट्रैवलिंग एक्सपेंस। ट्रैवलिंग, यस यस, ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस। लेट्स टेक एग्जांपल ऑफ ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस। इफ देयर इज अ ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस मेंशन इन द क्वेश्चन, इट इज रिलेटेड टू द नॉमिनल अकाउंट। बट इफ अ प्रीफिक्स दैट इज आउटस्टैंडिंग और प्रीपेड pays first to the expenses known as representative personal account. If I write outstanding traveling expenses, this related to the representative personal account. ठीक है, तो कोई भी ऐसा nominal account जिसके आगे कोई prefix लग जाए, कौन सा? Outstanding, prepaid, accrued, unearned, that nominal account converted into the representative personal account. Okay, तो any account, any nominal account which have a prefix before it known as representative personal account. Capital account and drawing account are also representative personal account because capital represent the owner's equity in the business. Okay, natural personal account, artificial personal account, representative personal account, ye hamare teen personal accounts ke part ho gaye. Iska aata real account. What is real account? Real account are those that are related with properties, assets or possessions. These properties can be both physically existing as well as non-physical in nature. Thus, real account can be of two types: tangible real account and intangible real account. Tangible real account are the accounts which have physical existence. In other words, such assets can be seen, felt or touched. For example, machinery account, vehicle account, building account are the example of tangible assets account. So the accounts which related to those assets which can be seen or touched known as tangible real account. And what is intangible real account? These are the assets or possessions that do not have physical existence but have measured in term of money. This means that such assets have some value attached to them. For example, trademark, patent, goodwill, copyright, example of intangible assets, intangible real account. So what is intangible assets? The asset which cannot be seen or touched but can felt, known as intangible assets. Example, trademark, patent, copyright, goodwill, etc. Next one is nominal account. Nominal account related to income, expenses, losses or gains. These include wages, salaries, rent, etc. ठीक है, तो ये हमारे तीन तरह के अकाउंट्स हो गए। पहला हो गया पर्सनल अकाउंट, दूसरा हो गया
रियल अकाउंट और तीसरा हो गया नॉमिनल अकाउंट। इन तीनों अकाउंट में किसी को कोई डाउट तो मुझसे भी आप डिस्कस कर सकते हैं। इन तीनों अकाउंट में किसी को कोई डिस्कशन करना है मुझसे, कोई डाउट किसी को किसी अकाउंट को लेकर, तो मुझसे भी आप डिस्कस कर सकते हैं। एनीवन हैव डाउट रिगार्डिंग द टाइप्स ऑफ अकाउंट? बिकॉज दिस इज अ वेरी बेसिक नॉलेज ऑफ अकाउंटिंग, ठीक है? किसी को कोई डाउट नहीं है? लेट्स मूव फर्दर। ओके, तो नाउ कम्स टू द गोल्डन रूल ऑफ अकाउंटिंग। यू हैव ऑलरेडी नो अबाउट द अकाउंट्स एंड व्हाट आर द टाइप्स ऑफ अकाउंट, बट इट इज नॉट सफिशिएंट टू रिकॉर्ड इन जर्नल एंट्रीज। वी हैव टू फॉलो सम रूल्स रिगार्डिंग जर्नल एंट्रीज। दिस इज नोन एज गोल्डन रूल ऑफ अकाउंटिंग, द रूल ऑफ जर्नलाइजिंग नोन एज गोल्डन रूल ऑफ अकाउंटिंग। We have discussed about three types of accounts: personal account, real account, and nominal account. Every type of account have a specific rule for recording in journal. Let's take first account will be personal account. Personal account says that debit the receiver, credit the giver. The rule of personal account is debit the receiver and credit the giver. The rule of real account is debit which comes in, credit which goes out. And the nominal account rules is debit all expenses and losses, credit all income and gains. This is known as golden rule of accounting. ठीक है, all the three types of accounts have separate rule for generalizing. First one is personal account, debit the receiver, credit the giver. Real account, debit which comes in, credit which goes out, debit all expenses and losses. Nominal account, credit all income and gains. We have to follow these rules while recording transaction in the journal. अब इसमें किसी को बड़ा कोई डाउट है? इसको अप्लाई कैसे करना वो भी आपको बता रहा हूं मैं। इसको लेकर किसी को डाउट है कैसे इसको अप्लाई करना है? कोई डाउट नहीं है तो देखिए मैं इसके कुछ एग्जांपल लेता हूं। इसे मान लीजिए आपको एक ट्रांजैक्शन दिया गया, गुड्स परचेज फ्रॉम राम ऑन क्रेडिट, गुड्स परचेज ऑन राम फ्रॉम राम ऑन क्रेडिट। इसकी क्या जर्नल एंट्री पास होगी? इफ यू परचेज गुड्स फ्रॉम राम ऑन क्रेडिट, व्हाट जर्नल एंट्री विल यू पास इन योर बुक्स ऑफ अकाउंट्स? You have to identify the two accounts which affected in this entry. Which accounts will affected in this entry? If you purchase goods, the purchase account will be affected, and from whom you goods purchase? From Ram. So Ram account will be affected. So these are the two accounts will affected in this transaction: Ram's account and purchase account. Ram accounts belongs to which account? Ram's account belong to which type of account? Real account. Ram's machine ले रहे हैं। नहीं, Ram accounts related to personal account because Ram is a natural person, and purchase account belongs to nominal account because purchases are expenses. Okay. These are the two accounts will affected in this transaction. Ram's account belongs to the personal account and purchase account belongs to the nominal account. So you have to follow the rules related to these types of accounts. If we purchase goods from Ram, so purchases are expenses. So what nominal account says? Debit all expenses and losses. It means purchase account would be debit. Okay. And from whom you goods purchased?
from whom you goods purchase? From Ram. Ram is a personal account. Personal account rule says credit the giver. If you goods purchase from Ram, the goods given to you by Ram. It means Ram's account will be credit. So what will be journal entry? Purchase account debit to Ram. Purchase account debit to Ram. Okay. Next, okay, let's take another example. If you sold goods to Shyam, if you sold good to Shyam, what will be the what journal entry will be passed? If you sold good to Shyam, what journal entry will be passed? Which of the two accounts will be affected in this transaction? सर पर्सनल अकाउंट रहेगा श्याम के लिए यस और नॉमिनल अकाउंट सीएस के लिए बिल्कुल सही आपका अब देखिए पर्सनल अकाउंट श्याम के लिए आएगा हां श्याम अकाउंट डेबिट बिकॉज़ इफ यू सोल्ड गुड टू श्याम श्याम विल बी द रिसीवर सो श्याम्स अकाउंट डेबिट एंड सेल विल सेल इज योर इनकम सेल इज योर इनकम बट नॉमिनल अकाउंट सेज क्रेडिट ऑल इनकम एंड गेन्स तो सेल्स अकाउंट विल बी क्रेडिट So entry will be passed Shyam's debit to sales account. Okay. If you paid salary to your employee, if you paid salary to your employee, what journal entry will be passed? If you paid salary to your employee, what journal entry will be passed? Sir, वही personal account रहेगा सर सारे employees के लिए तो उनके लिए तो क्रेडिट आएगा इसमें ऐसा है अगर मैं किसी को सैलरी पे करता हूं अपने एम्प्लॉय को तो उनके अकाउंट को वहां पे मैं डेबिट नहीं करूंगा ठीक है अगर एम्प्लॉय को मैं सैलरी पे करूंगा तो सैलरी अकाउंट विल बी डेबिट नॉट द इंडिविजुअल एम्प्लॉय अकाउंट विल बी डेबिट तो एंड सैलरी अकाउंट इज रिलेटेड टू नॉमिनल अकाउंट बिकॉज सैलरी इज योर एक्सपेंसेस ओके एंड तो इसमें सिर्फ एक ही अकाउंट आएगा मतलब नॉमिनल अकाउंट डेबिट यस And what will be you pay in behalf of salary? What will you pay in salary? Money. Cash. Money. Cash. Cash related to real account. Cash related to real account. So these are the two accounts will be affected. Salary account belongs to nominal account and cash account related to real account. Nominal account says debit all expenses and losses. If you paid salary to your employee, that will be your expenses. So salary account will be debit. And if you paid salary, the cash will go out to your from your business. And the real account says credit which goes out. So it means sales account will be credit. So what will involve the journal entry will be passed? Salary account debit to cash account. Clear? Yes. Any doubt? Any doubt? No, sir. So, from this way, you can you have to follow these rules. Firstly, you have to find out which account will be affected and which the account belong to which types of account and what golden rule of accounting says for that account. You have to follow this method while doing journal entry in your journal. Okay. Let's take another example. If you receive commission from someone, what entry will be passed? If you receive commission from someone, what entry will be passed? Sir, commission will be debit. Why? Commission. Sir, what comes in will be debited. Commission is your income. In this case, commission will be nominal. Your income, yes. Commission is income, and all income account will be credit. And what you what will you receive in form of commission? Cash or kind? Cash. So cash related to real account. When you receive commission, you receive cash, so debit, which comes in because cash will be received.
debit the debit cash account will be debited and commission account will be credited, because if you receive commission, that will belongs to your income. Okay, so the entry will be pass cash account debit to commission account. Clear? Okay. Okay. Yes, sir. Clear? तो अब आगे हम लोग बड़ा पढ़ते हैं फिर सर. वो तो उसके नॉमिनल अकाउंट है ना. हाँ, देखिए कोई भी इनकम हमारी अगर है, कोई भी हमारा एक्सपेंसेस है, कोई भी हमारा गेन है, कोई भी हमारा लॉस है, ये हमारे नॉमिनल अकाउंट रिलेटेड होंगे. इसमें बहुत बड़ा पार्ट होता है, आपके स्टडी मटेरियल में दिया गया होगा. ठीक है, आप स्टडी मटेरियल उसको देख सकते हैं क्या क्या उसमें रियल अकाउंट में, क्या नॉमिनल अकाउंट में और क्या पर्सनल अकाउंट में आता है, ताकि आपको जनरल एंट्रीज करने में आसानी हो. या इसकी जो सप्लीमेंट्री बुक्स हैं, अगर आपको आसानी से मिल सके क्लास 11th की किसी भी बोर्ड की अकाउंट्स की बुक अगर आपको मिल जाएगी तो उसमें भी जो ये चैप्टर मैं आपको पढ़ा रहा हूँ इसमें आपको काफ़ी चीज़ें मिल जाएंगी. तो आपके पास अगर बुक अवेलेबल है क्लास 11th की तो आप उसको देख सकते हैं, नहीं तो आपके स्टडी मटेरियल में आपको दिया गया होगा कि कैसे अकाउंट्स में हमारे कौन से टाइप के अकाउंट किससे रिलेटेड होते हैं, उसको आप एक बार पढ़ सकते हैं. बाकी मैं ये स्लाइड शेयर आप कर ही दूंगा, इसको भी आप देख सकते हैं बाद में. ठीक है, थैंक यू. अब बेटा हम लोग चैप्टर की ओर बढ़ते हैं. सबसे पहले आती है बात जनरल की. तो ये तो हम लोगों ने भी इसकी फंडामेंटल्स को समझा, अब जनरल का मतलब क्या होता है. तो देखिए जो वर्ड जनरल है ये लिया गया है फ्रेंच वर्ड जॉर से. द वर्ड जनरल इज डिराइव फ्रॉम द फ्रेंच वर्ड जॉर. जॉर मीन्स डायरी. Meaning of the journal is a book of account in which all day-to-day business transactions are recorded in a chronological form, order that is order of their occurrence. Transactions when recorded in the journal are known as entries. It is the book in which transactions are recorded for the first time. Journal is also known as book of original records or books of primary entries. Business transactions of financial natures are classified into various categories of accounts such as an asset, liabilities, capital, revenue and expenses. These are debited or credited according to the rule of debit and credit applicable to the specific account. Every business transactions affects two accounts applying the principle of double entry. One account is debit and the other account is credit. Every transactions can be recorded in journal. The process of recording transactions in the journal is known as generalizing. In small business houses, generally one journal book is maintained in which all transactions are recorded. But in case of big business houses, as the transactions are quite large in number, therefore journal is divided into various types of books called special journals in which transactions are recorded depending upon the nature of transaction, that is all credit transactions in sales book, all cash transaction in cash book and so on. So journal beta kya journal ko hum ka jo word hai journal hai ye french word jour se liya gaya jiska matlab hota hai diary. Journal mein hum kya karte hain, jo bhi hamare day to day transactions hain jo jis date ke hisab se hote hain un date ke hisab se usko note karte chale jate hain aur inko note karne ka ek systematic manner hota hai jise bhi aapko maine bataya. ठीक है, जनरल में जो जनरल को हम क्या कहते हैं, जनरल को हम प्राइमरी बुक ऑफ एंट्री या ओरिजिनल बुक्स ऑफ ओरिजिनल रिकॉर्ड्स भी कहते हैं, क्योंकि इसमें सारे बिजनेस के जितने भी इवेंट्स या ट्रांजैक्शंस होते हैं उनको रिकॉर्ड किया जाता है. इसमें कोई भी इवेंट, चाहे वो एसेट से रिलेटेड हो, चाहे लाइबिलिटी से रिलेटेड हो, चाहे कैपिटल से रिलेटेड हो, चाहे रिवेन्यू से रिलेटेड हो, चाहे एक्सपेंसिस रिलेटेड हो, सबकी एंट्री जनरल में पास की जाती है. ठीक है, और इसमें जो बेटा रूल्स होता है वो डेबिट क्रेडिट का लगता है. डेबिट क्रेडिट का रूल एज पर डबल एंट्री सिस्टम लगता है, मतलब हर एक डेबिट के लिए करस्पॉन्डिंगली एक क्रेडिट होगा और हर एक क्रेडिट के करस्पॉन्डिंग एक डेबिट होगा. ठीक है, और जब जनरल में हम एंट्री पास करते हैं, जब जनरल में हम रिकॉर्डिंग करते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम एंट्री कहते हैं. जनरल में जब ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड होता है उसको हम क्या कहते हैं, एंट्री कहते हैं. और जनरल में एंट्री करने के जो मैथड है उसको क्या कहते हैं, जनरलाइजिंग कहते हैं. जो हमारे सिंपल बिजनेस हाउसेज होते हैं या स्मॉल बिजनेस हाउसेज होते हैं उनमें जनरली एक जनरल बुक होती है, क्योंकि वहां पर नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन बहुत लिमिटेड होते हैं तो एक जनरल बुक से उनका काम चल जाता है. लेकिन जब बड़े बिजनेस हाउसेज होते हैं जहां पर नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन बहुत ज्यादा होते हैं और अलग अलग नेचर के होते हैं तो वहां पर क्या किया जाता है, जनरल को असिस्ट करने के लिए जनरल की सेपरेटरी बुक्स प्रिपेयर की जाती हैं. जैसे और उसमें हम अलग अलग इवेंट या ट्रांजेक्शन की एंट्री करते हैं, जैसे क्रेडिट सेल की एंट्री कैश बुक सेल्स बुक में करेंगे, क्रेडिट परचेज की एंट्री परचेज बुक में करेंगे,
कैश सेल्स की एंट्री सेल्स बुक कैश बुक में करेंगे, क्रेडिट परचेस कैश परचेस की एंट्री कैश बुक में करेंगे, मतलब कैश रिलेटेड जो ट्रांजेक्शन है उनकी एंट्री हम कैश बुक में करेंगे, क्रेडिट सेल की एंट्री सेल्स बुक में करेंगे, क्रेडिट परचेस की एंट्री परचेस बुक में करेंगे, ठीक है। तो ये हमारे सब्सिडरी बुक्स ऑफ जनरल होते हैं, जो बड़े बिजनेस हाउसेज में जहां पर नंबर ऑफ ट्रांजेक्शन बहुत ज्यादा होते हैं जनरल को एसेस करने के लिए हम प्रिपेयर करते हैं, ठीक है बेटा। तो ये जनरल का बारे में आपको बताया, जनरल क्या है, जनरल एक प्राइमरी बुक ऑफ रिकॉर्डिंग है जिसमें बिजनेस रिलेटेड कोई भी इवेंट या ट्रांजेक्शन की एंट्री फर्स्ट टाइम अकाउंट में की जाती है। जनरल में ट्रांजेक्शन को पोस्ट करने को जनरल में ट्रांजेक्शन को लिखने को एंट्री कहते हैं, और जो एंट्री करने का प्रोसेस होता है उसे क्या कहते हैं, जर्नलाइजिंग कहते हैं, ठीक है। ये हमारे जनरल के बारे में आपको इंफॉर्मेशन मिली। अब जनरल का फॉर्मेट कैसा होता है, कैसे जनरल प्रिपेयर किया जाता है, देखिए ये जनरल का फॉर्मेट है। इसमें पांच कॉलम्स होंगे, फर्स्ट कॉलम रिलेटेड टू डेट, सेकंड कॉलम रिलेटेड टू पर्टिकुलर्स, थर्ड कॉलम रिलेटेड टू लेजर फोलियो, फोर्थ कॉलम रिलेटेड टू अमाउंट डेबिटेड, एंड फिफ्थ कॉलम रिलेटेड टू अमाउंट क्रेडिटेड। तो दिस इज द फॉर्मेट ऑफ जनरल। जनरल हैव फाइव कॉलम्स, फर्स्ट कॉलम रिलेटेड टू डेट, सेकंड कॉलम रिलेटेड टू पर्टिकुलर्स, थर्ड कॉलम रिलेटेड टू लेजर फोलियो, फोर्थ कॉलम रिलेटेड टू अमाउंट डेबिटेड, एंड फिफ्थ कॉलम रिलेटेड टू अमाउंट क्रेडिटेड। ओके, ये हमारा जनरल का फॉर्मेट। अब इसका मतलब लेजर फोलियो में क्या है सर? अभी मैं इसको एक्सप्लेन कर रहा हूँ बेटा, पूरा मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि किस कॉलम में आप क्या पोस्टिंग करते हैं, मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ। देखिए कॉलम वाइज डिटेल ऑफ द जनरल एज, फर्स्ट वन इज डेट, इन दिस कॉलम वी रिकॉर्ड द डेट ऑफ द ट्रांजेक्शन विद इट्स मंथ एंड अकाउंटिंग ईयर, वी राइट ईयर ओनली वंस एट द टॉप एंड नीड नॉट टू रिपीट इट एवरी डेट। एग्जाम्पल जैसे डेट के कॉलम में देखिए, कोई ट्रांजेक्शन मैंने 15 अप्रैल 2014 को किया, उसको इस फॉर्मेट में लिखेंगे हम, सबसे पहले ईयर आएगा ऊपर 2014, उसके नीचे आएगी अप्रैल 15th, जो डेट जिस डेट में वो ट्रांजेक्शन हुआ उसका ईयर, क्या ईयर सिंगल टाइम लिखा जाएगा, फर्स्ट बार ही लिखा जाएगा, बार बार ईयर रिपीट नहीं होगा, ठीक है। इसमें क्या लिखा जाएगा, जैसे मान लीजिए कोई ट्रांजेक्शन मैंने 15th अप्रैल को किया 2014 में, तो डेट वाले कॉलम में लिखूंगा मैं 2014 अप्रैल 15th। तो ये हमारे डेट का कॉलम है जिसमें कि हम जो ट्रांजेक्शन है उसकी डेट और मंथ के साथ उसको हम लिखते हैं। फिर सेकेंड कॉलम होता है पर्टिकुलर्स का, द अकाउंट इफेक्ट्स ऑफ अ ट्रांजेक्शन अफेक्टेड बाय अ ट्रांजेक्शन दैट इज द अकाउंट व्हिच हैव टू बी डेबिटेड और क्रेडिटेड आर रिकॉर्डेड इन दिस कॉलम। इट इज रिकॉर्डेड इन द फॉलोइंग वे, इन द फर्स्ट लाइन द अकाउंट व्हिच हैज टू बी डेबिटेड इज रिटन, एंड द शॉर्ट फॉर्म ऑफ द डेबिट दैट इज DR, ठीक है। अभी मैं एक्सप्लेन कर दूंगा कैसे इसको लिखा जाता है, अभी आपको समझ में आ जाएगा। इज रिटन अगेंस्ट द अकाउंट्स नेम इन द एक्सट्रीम राइट ऑफ द सेम कॉलम, इन द सेकेंड लाइन आफ्टर लीविंग सम स्पेस फ्रॉम द लेफ्ट ऑफ द एंट्री इज द फर्स्ट लाइन, द अकाउंट विच हैज टू बी क्रेडिटेड इज रिटन स्टार्टिंग विद प्रोपोजिशन टू, देन इन द थर्ड लाइन नरेशन फॉर दैट एंट्री विच एक्सप्लेन द ट्रांजेक्शंस affected the account of which are entered is written within brackets, narration should be short, complete and clear. After every general entry, horizontal line is drawn in the particular column to separate one entry from the other. Ab example dekhiye iska liya gaya hai, jaise if you paid rent in cash on 1st April 2014, what general entry will be passed? If you paid rent in cash on 1st April 2014, what general entry will be passed? अभी आपने रूल पढ़ा था ऊपर, उसी रूल के अकॉर्डिंग बताइए क्या एंट्री पास होनी चाहिए। रेंट पेड रिलेटेड टू नॉमिनल अकाउंट, बिकॉज दिस इज योर एक्सपेंस। ओके, इफ यू पेड रेंट दैन that will be your expense, so rent paid belongs to nominal account, and but sir, what will you pay? Sir, a doubt hai, puchhe aap puchhe jo non tangible hua usme to usme pe ye jaise physical presence aur ye sab aa ja raha hai, sorry tangible wale mein physical presence, so jo rent hoga wo to physical building ka hum pay kar rahe honge na, to wo physical presence hua na, yahan pe thoda sa doubt hai।
नहीं, बेटा देखिए देखिए ऐसा है, उसमें जो रियल अकाउंट की बात आप कर रहे हो, उसमें टैंजिबल और इनटैंजिबल को लेकर, अगर आप किसी प्रमाइसिस को हायर करे हुए हैं तो वो आपकी एसेट थोड़ी ना हुई। अच्छा, अगर आप किसी प्रमाइसिस को हायर किए हुए हैं तो आपकी एसेट थोड़ी ना हुई। अच्छा मतलब अगर अगर कोई चीज कंपनीज की ओन है, आपकी पोजीशन में अगर है, आपकी पोजीशन में कोई चीज अगर है तो वो आपकी एसेट होगी, ठीक है। और वो दो तरीके की हो सकती है, इंटेंजिबल हो सकती है, इंटेंजिबल हो सकती है। टेंजिबल एसेट वो एसेट होगी जिसको आप टच कर सकते हैं, जैसे बिल्डिंग, मशीनरी, व्हीकल, ठीक है, कार, व्हीकल, कंप्यूटर, कार वगैरह वगैरह जो भी है। और कुछ ऐसी एसेट होती है जिनकी बड़ा मार्केट वैल्यू तो होती है लेकिन उनका कोई शेप नहीं होता, कोई साइज नहीं होता। जैसे आपकी पेटेंट, पेटेंट जानते क्या होता है? आपका कॉपीराइट, पेटेंट क्या होता है? एक स्पेसिफिक राइट होता है, ठीक है। कॉपीराइट जानते हैं आप क्या होता है? सर मतलब आपकी प्रॉपर्टी हो गई। हाँ, मेरी मेरी ओन प्रॉपर्टी है। अब जैसे मैंने ये जो आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूँ स्लाइड, ये मेरे कॉपीराइट में आ जाएगा। अगर मैं इसको रजिस्टर करा दूँ ये मेरा कॉपीराइट हो जाएगा, फिर आप मेरी परमिशन के बिना उसको यूज नहीं कर सकते, ठीक है। जो ऑथर्स होते हैं बुक के, उसमें कॉपीराइट यही होता है कि उनके जो आपकी लिटरेचर है उसको आप यूज नहीं कर सकते कहीं और पे। तो भैया उसका कोई शेप तो नहीं है, कॉपीराइट का कोई साइज तो है नहीं, लेकिन उसकी कोई फिजिकल एक्सिस्टेंस तो है नहीं, लेकिन उसकी वैल्यू तो है मार्केट में। तो वो इंटेंजिबल होते हैं हमारे, ठीक है, जिनको हम टच नहीं कर सकते, देख नहीं सकते। हाँ, अगर हम बोले एक चीज, तो ये रेंट है, ये मेरे लिए एक्सपेंस होगा, बट जिसकी प्रॉपर्टी पे हमने रेंट लिया उसके लिए क्रेडिट होगा, इनकम होगी, उसके लिए इनकम होगी। बिल्कुल, ठीक है। तो रेंट जो मैंने यहाँ पे किया, इट बिलोंग टू योर नॉमिनल अकाउंट बिकॉज द रेंट पेड इज योर एक्सपेंस, एंड what will you pay in on behalf of rent? Cash, obviously. Cash. So cash belongs to real account. If you paid rent, the rule of nominal account will be applicable. What nominal account says, debit all expenses and losses. So rent account will be debit. And if you paid cash goes outside your business. Then real account says, क्रेडिट विच गोज आउट, तो कैश अकाउंट विल बी क्रेडिट। अब ये एंट्री बेटा हम जनरल में कैसे पास करेंगे, देखिए ये देखिए, ये डेट का कॉलम है, यहाँ पे लिखेंगे जो भी हमारी डेट है 2014 अप्रैल 1st, रेंट अकाउंट डेबिट, जैसे भी आपको देखिए बताया गया था, जो अकाउंट डेबिट होगा उसको लिखेंगे सबसे ऊपर आप रेंट अकाउंट डेबिट करके, और जो एक्सट्रीम राइट है इसके पर्टिकुलर कॉलम का जो एक्सट्रीम राइट है वहां पर डेबिट लिखेंगे, शॉर्ट फॉर्म डी आर, डेबिट का शॉर्ट फॉर्म डी आर होता है, डी आर पोस्ट करेंगे, और कुछ लाइन छोड़कर, कुछ स्पेस छोड़कर जो अकाउंट क्रेडिट हो रहा है उसको प्रपोजिशन टू के साथ लिखेंगे। तो यहाँ पर क्रेडिट क्या हो रहा था, कैश क्रेडिट हो रहा था, तो देखिए टू कैश अकाउंट लिखा, और ये जो छोटा मैंने समरी लिखी है ये क्या है, ये इसे नरेशन कहते हैं, ठीक है। नरेशन बताती है कि आपने ट्रांजेक्शन में जो एंट्री पास की है क्यों की है, तो आपने इसलिए एंट्री पास की है क्यों किया है, रेंट पेड इन कैश, आपने रेंट पे किया है इसलिए आप यहाँ पर इस एंट्री को पास कर रहे हैं, ओके। इस तरीके से आप पर्टिकुलर कॉलम में एंट्री को पोस्ट करेंगे। इतना क्लियर हो गया सभी को? अब लेजर फोलियो में क्या लिखेंगे आप, देखिए जैसे कभी आप लोगों ने इंडेक्स बनाया है, जब आप जूनियर क्लासेस में रहे होंगे तो आपने इंडेक्स बनाया होगा, आपकी कॉपी में इंडेक्स आप लोगों ने बनाया कभी? हाँ सर। या कोई आप बुक पढ़ते हो उसमें इंडेक्स होता है? इंडेक्स का क्या काम होता है, मतलब एक ओवरव्यू देना कि बुक में क्या-क्या कंटेंट, क्या-क्या टाइप, ओवरव्यू देना। अगर मान लीजिए, अगर मान लीजिए मुझे एक चैप्टर पढ़ना है बुक में, तो मैं क्या करूंगा, एक स्पेसिफिक चैप्टर को मुझे पढ़ना है तो मैं बुक में कहां से उसको ढूंढूंगा? इंडेक्स में जाके देख सकते हैं, सर्च कर सकते हैं, इंडेक्स में जाके देखेंगे। सिमिलरली यहां पर भी यही होता है, देखिए जो जर्नल है उसका भी एक पेज नंबर होता है, सिमिलरली लेजर का भी पेज नंबर होता है। तो ये जो एंट्री मैंने पास की है इसमें मैं क्या करूंगा, जहां पर लेजर के जिस पेज नंबर पे मैंने इसको पोस्ट किया उसके नंबर यहां पे मैं पोस्ट कर दूंगा, और जनरल का जो पेज नंबर जहां से एंट्री मैं लेजर में लेके जा रहा हूं लेजर में भी नंबर को लिख दूंगा, तो क्रॉस चेक हो जाएगा। अगर मान लीजिए इस एंट्री को मैं चेक करना चाहूँ कि मैंने लेजर के किस पेज पे पोस्ट किया है, तो मैं यहाँ पर उसका नंबर ट्रेस कर सकता हूँ। जैसे मान लीजिए इसमें लेजर के मैंने 51 नंबर पेज पे इसको पोस्ट किया, तो मैं यहाँ पे 51 लिख दूंगा, और मान लीजिए जनरल का नंबर यहाँ पर 21 है, पेज नंबर जनरल का जो 21 है, तो जो लेजर का पेज नंबर है वहां पे, अभी आप जब लेजर पढ़ेंगे उसमें भी आएगा एक कॉलम
जनरल फोलियो का, तो वहां पर 21 लिख दूंगा, तो एक क्रॉस चेक हो जाएगा कि इस एंट्री को मैंने लेजर के किस पोस्ट पेज में पोस्ट किया है, और लेजर बुक देखने पर यह भी क्लियर हो जाएगा कि ये जो एंट्री आई है जनरल के किस पेज नंबर से पोस्ट हुई। तो लेजर फोलियो का काम यही होता है, वो जो स्पेसिफिक पेज नंबर होता है जहां पर हमने इसको पोस्ट किया है उसको यहां पर हम एंटर करते हैं। देखिए लिखा भी हुआ है, द ट्रांजेक्शन एंटर्ड इन द लेजर पोस्टेड टू द वेरियस रिलेटेड अकाउंट्स इन द लेजर व्हिच इज एक्सप्लेन इन द नेक्स्ट लेसन। इन लेजर फोलियो कॉलम वी एंटर द पेज नंबर वेयर द अकाउंट पर्टेनिंग टू द एंट्री इज ओपेंड और पोस्टिंग फ्रॉम द जर्नल इज मेड। ठीक है, जहां से हमने जर्नल में एंट्री मेड की है वहां पर उसका नंबर यहां पर आप पोस्ट कर देंगे। फिर अमाउंट डेबिट, दिस कॉलम द अमाउंट टू बी डेबिटेड इज रिटन अगेंस्ट द सेम लाइन इन द विच द डेबिट अकाउंट इज रिटन। जैसे मान लीजिए रेंट मैंने पे किया 500 रुपीज, तो मैं यहाँ पर डेबिट वाले कॉलम में लिख दूंगा, अमाउंट वाले कॉलम में यहाँ पर 500 रुपीज, और जो कैश क्रेडिट हो रहा है उसमें क्रेडिट वाले कॉलम में यहाँ पे लिख दूंगा 500 रुपीज। ठीक है, तो अमाउंट डेबिट का मतलब जो जितने अमाउंट को हमने पे किया और जितना अमाउंट हमने पे किया जिस कॉलम के लिए उसको यहाँ पर हम पोस्ट करते हैं, अमाउंट डेबिट और अमाउंट क्रेडिट। ठीक है, एग्जाम्पल देखिए इसका भी आपको दिखाता भी हूँ मैं। एट द एंड ऑफ ईच पेज बोथ द डेबिट एंड क्रेडिट कॉलम आर टोटल्ड अप, द टोटल ऑफ द बोथ कॉलम्स शुड बी इक्वल एज द सेम अमाउंट इज एंटर्ड इन द डिटेल एज वेल एज इन द क्रेडिट कॉलम, द टोटल आर कैरीड फॉरवर्ड टू द नेक्स्ट पेज विद वर्ड टू कैरी फॉरवर्ड, शॉर्ट फॉर्म इसको CF लिखते हैं, एंड देन द टॉप ऑफ द नेक्स्ट पेज इन द पर्टिकुलर कॉलम वी राइट टोटल ब्रॉड फॉरवर्ड एंड द अमाउंट ऑफ टोटल इज रिटन इन द रिस्पेक्टिव अमाउंट कॉलम। ठीक है, जब हमारा पेज फुल हो जाता है तो हम क्या करते हैं डेबिट और क्रेडिट साइड का टोटल कर लेते हैं अमाउंट का, और ये अमाउंट का टोटल हमेशा इक्वल आएगा क्योंकि बेटा सेम अमाउंट से एंट्री कर रहे हैं, और जो ये टोटल आएगा उसको हम क्या करेंगे जिस पेज से इसको कैरी करके आगे ले जा रहे हैं वहां पे लिख देंगे उस पेज के नीचे टू कैरी फॉरवर्ड, और नेक्स्ट पेज में जब लेके जाएंगे उसके टॉप पे लिख देंगे टू ब्रॉड फॉरवर्ड करके सेम अमाउंट को जो टोटल आ रहा होगा हमारा। ये देखिए इस तरीके से लिखते हैं, जैसे भी रेंट पे फॉर 4000 रुपीज का किया मान लीजिए, तो ये डेट वाले कॉलम में जो डेट हमारी वो मेंशन कर लूंगा मैं 2014 April 1st रेंट अकाउंट डेबिट टू कैश अकाउंट, और 4000 रुपीज डेबिट में और 4000 रुपीज क्रेडिट में लिखेंगे। ये हमारा प्रॉपर मेथड है जनरल में एंट्री पोस्ट करने का। होप सभी को समझ में आ गया होगा प्रोसेस ऑफ जनरलाइजिंग। अब कैसे बेटा हम जनरलाइजिंग करते हैं, कैसे एंट्री पास करते हैं, देखिए फॉलोइंग स्टेप्स आर टेकन फॉर द प्रिपरेशन ऑफ जनरल। सबसे पहले आइडेंटिफाई द अकाउंट, फर्स्ट ऑफ ऑल द इफेक्टेड अकाउंट्स ऑफ अकाउंटिंग ट्रांजेक्शंस आर आइडेंटिफाइड। फॉर एग्जाम्पल इफ द ट्रांजेक्शन ऑफ गुड्स वर्थ ₹10,000 आर परचेज फॉर कैश, देन परचेज अकाउंट एंड कैश अकाउंट आर टू बी टू इफेक्टेड अकाउंट। देखिए एग्जाम्पल आपको मैंने यहाँ पर दे भी दिया है। सबसे पहले आप क्या करेंगे, वो अकाउंट जो इफेक्टेड हो रहे हैं इवेंट से उनको आप ट्रेस आउट करेंगे। एग्जाम्पल जैसे मैंने यहाँ पर लिया गुड्स वर्थ ₹10,000 और परचेज फॉर कैश। अगर आपने गुड्स परचेज किया फॉर कैश, आपने गुड्स परचेज किया फॉर कैश, तो कौन से अकाउंट इफेक्टेड होंगे इसमें, विच अकाउंट विल बी इफेक्टेड इन दिस ट्रांजेक्शन। फर्स्ट वन परचेज एंड सेकेंड वन इज कैश, देन परचेज अकाउंट एंड कैश अकाउंट विल हैव टू द टू इफेक्टेड अकाउंट। ये देखिए दो इफेक्टेड अकाउंट हमारे आ गए इस ट्रांजेक्शन से, हमारे कौन से अकाउंट इफेक्टेड हुए, दो अकाउंट इफेक्टेड हुए, कौन कौन से, एक परचेज अकाउंट और एक कैश अकाउंट। अब रिकॉग्नाइज द टाइप ऑफ अकाउंट, नेक्स्ट वी डिटरमाइन द टाइप ऑफ द इफेक्टेड अकाउंट। एग्जाम्पल इन द अबव केस परचेज अकाउंट बिलोंग्स टू एक्सपेंस एंड कैश अकाउंट बिलोंग्स टू एसेट अकाउंट रिस्पेक्टिवली। अप्लाई द रूल ऑफ डेबिट एंड क्रेडिट, देन द रूल ऑफ डेबिट एंड क्रेडिट आर अप्लाइड टू द इफेक्टेड अकाउंट। You are aware of these rules. However, the revision purpose for these are given below. ठीक है, आपको मैंने revision purpose के लिए दोबारा से बता भी देता हूँ। देखिए जो rules हमारे वही हैं। Personal account का rule क्या है, अभी आपने पढ़ा था, क्या पढ़ा था, debit the receiver, credit the giver। Real account का rule क्या था, debit what comes in, credit what goes out। ठीक, इसके बाद nominal account का rule क्या था, डेबिट ऑल एक्सपेंसेस एंड लॉसेस, क्रेडिट ऑल इनकम एंड गेंस। उन रूल्स को आप यहाँ पे फॉलोअप करेंगे, फिर आप एंट्री पास करेंगे। कैसे पास करेंगे, देखिए
assets and expenses account are debited if there is an increase or decrease. Increase and credited if it is debited. Liabilities and capital and revenue account are debited if there is decreased or credited if there is increase. ये short form है लेकिन अभी आपके समझ में इतना नहीं आएगा ये ऐसा होता है कि अगर कोई भी asset account या expenses account अगर debit हो रहा है कब होगा जब वो increase होगा और credit कब होगा जब वो decrease होगा. Liability, capital, revenue account debit कब होंगे जब वो decrease होंगे और liability, capital, revenue account credit कब होंगे जब वो increase होंगे. ये हमारा एक short form है समझने के लिए. In the example given goods are purchased as the assets and are increasing. अगर आप goods purchase करेंगे तो आपकी asset increase होगी. जब asset increase होगी तो क्या होनी चाहिए asset account. If asset account is increase, it means asset account will be debit. So purchase account will be debit. And if you paid cash, the asset account will be decrease. That means asset account will be credit. So purchase account debit to cash account. या आप उससे भी समझ सकते हैं जो हम लोगों ने रूल पढ़े थे जनरल वाले क्या था उसमें purchase account debit होगा क्यों होगा क्योंकि it belongs to nominal account और expense है तो purchase account debit to cash account. कैश अकाउंट रियल अकाउंट है क्योंकि हमारे पेमेंट पे कैश हमारे बिजनेस से बाहर जाएगा इसलिए कैश अकाउंट हमारा क्रेडिट होगा. अमाउंट 10,000 रुपीज डेबिट कॉलम में और क्रेडिट कॉलम में अमाउंट वाले कॉलम में हम मेंशन कर देंगे. ठीक है ये हमारा मेथड होता है जनरल की एंट्री पोस्ट करने का. अब इसके बाद कंपाउंड जनरल एंट्री आती है. कंपाउंड जनरल एंट्री क्या होती है भाई जैसे मान लीजिए आपने मैथमेटिक्स पढ़ी होगी. मैथमेटिक्स में अगर एक क्वेश्चन होती है जैसे मान लीजिए 2AB + 5AB तो इसको बेटा हम इसमें कॉमन ले सकते हैं. 2AB + 5AB में कॉमन ले सकते हैं कुछ. 2AB + 5AB लिखा हुआ है इसमें कॉमन ले सकते हैं. क्या कॉमन ले सकते हैं? एबी कॉमन ले सकते हैं. सिमिलरली अकाउंटेंसी में भी यही होता है बेटा. कभी कभी क्या होता है कि कोई ट्रांजेक्शन ऐसे होते हैं जिसमें एक रिस्पेक्टिव अकाउंट हमारा या तो डेबिट हो रहा होता है या क्रेडिट हो रहा होता है. जैसे मान लीजिए सेम डेट को अगर मैं सैलरी पे करूं, सेम डेट को मैं रेंट पे करूं, सेम डेट को मैं अगर इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस पे करूं तो अगर रेंट पे करूंगा तो क्या एंट्री पास होगी? रेंट अकाउंट डेबिट टू कैश अकाउंट. अगर मैं सैलरी पे करूंगा तो एंट्री पास क्या होगी? सैलरी अकाउंट डेबिट टू कैश अकाउंट. अगर मैं इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस पे करूंगा तो एंट्री क्या पास होगी? इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस अकाउंट डेबिट टू कैश अकाउंट. यही तो एंट्रीज पास होंगी. इसमें आपको कुछ कॉमन क्रेडिट या डेबिट दिख रहा है? इन एंट्रीज में आपको कुछ कॉमन डेबिट या क्रेडिट दिख रहा है बताइए. सेम अकाउंट से डेबिट हो रहा है, सेम डेट पे कैश देखिए कैश अकाउंट सब में क्रेडिट हो रहा है. इसका मतलब यह हुआ कि कैश अकाउंट यहाँ पर हम कॉमन कर सकते हैं लेकिन इसके कुछ रूल्स हैं. जब कोई एक अकाउंट एक ही डेट की एंट्री में लगातार डेबिट होता है या क्रेडिट होता है तो उसको हम क्या करते हैं? अलग एंट्री पोस्ट ना करके एक सिंगल एंट्री पोस्ट कर देते हैं जिसे हम कंपाउंड जनरल एंट्री कहते हैं. देखिए इसमें लिखा हुआ है द जनरल एंट्री दैट यू हैव लर्न सो फार आर सिंपल एंड इफेक्टिव अकाउंट होंगी. दीज कैन बी एंट्रीज that affect more than two accounts. Such entries are called compound or combined entries. A simple general entry contains only one debit and one credit. But if an entry contains more than one debit or credit or both, that entry is known as compound general entry. Actually, a compound general entry is combination of two or more simple general entries. Thus, a compound general entry can be made in the following three ways. First one is by debiting one account and crediting more than one account. By debiting more than one account and crediting one account. By debiting more than one account and also crediting one more than one account. So kya hota hai isme bata rahe hain dekhiye. Koi bhi abhi jo apne jitni bhi general entries maine aapko bataya isme ek respective account debit ho raha tha ek respective account credit ho raha tha. Lekin kabhi kabhi kya hota hai entries mein कि एक या एक से ज्यादा अकाउंट हमारे सेम डेट की एंट्री में डेबिट या क्रेडिट हो रहे होते हैं. तो ऐसी एंट्री को हम क्या करते हैं? कंबाइन कर देते हैं और उसको एक
सिंपल जर्नल एंट्री से हम कंबाइंड जर्नल एंट्री के फॉर्म में पोस्ट करते हैं। ये तीन केसेस में हो सकता है, जब एक अकाउंट क्रेडिट डेबिट हो रहा हो और एक से ज्यादा अकाउंट क्रेडिट हो रहे हो, जब एक से ज्यादा अकाउंट डेबिट हो रहे हो और एक अकाउंट क्रेडिट हो रहा हो, जब एक से ज्यादा अकाउंट डेबिट हो रहे हो और एक से ज्यादा अकाउंट क्रेडिट हो रहा हो, केसेस में हम कंपाउंड जनरल एंट्री को पास कर सकते हैं। अब देखिए, जैसे यहां पर एक एंट्री में ली गई है ये वाली रेंट जो हमने पे किया था, ऊपर देखिए रेंट अकाउंट डेबिट टू कैश अकाउंट एंट्री मैंने पास की थी, मैंने रेंट पे किया था 5000 रुपीज का, एंट्री हम लोगों ने पास की थी, रेंट पे किया था एंट्री पास की थी, रेंट अकाउंट डेबिट टू कैश अकाउंट। और एक एंट्री देखिए हम लोगों ने पास की है, मान लीजिए सैलरी अकाउंट डेबिट टू कैश अकाउंट, अगर मैंने सैलरी पे की तो एंट्री पास होगी सैलरी अकाउंट डेबिट टू कैश अकाउंट। अब देखिए दोनों एंट्री में आपको कुछ कॉमन दिख रहा है, क्या कॉमन है दोनों एंट्री में, कॉमन क्या है? रेंट अकाउंट डेबिट टू कैश अकाउंट और सैलरी अकाउंट डेबिट टू कैश अकाउंट, दोनों एंट्री में क्या कॉमन दिख रहा है आपको? कैश कैश अकाउंट। तो देखिए हाँ, कैश अकाउंट क्रेडिट आपको कॉमन दिख रहा है इसमें, तो देखिए इसकी हम कंबाइन एंट्री कर सकते हैं। क्या एंट्री हो जाएगी? रेंट अकाउंट डेबिट हो जाएगा, सैलरी अकाउंट डेबिट हो जाएगी टू कैश अकाउंट। रेंट अकाउंट डेबिट होगा 5000 रुपीज से, सैलरी अकाउंट डेबिट होगी 50000 रुपीज से, और कैश अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा 55000 रुपीज से। अब अगर आप चाहें तो ये दोनों एंट्री अलग अलग भी पोस्ट कर सकते हैं, और अगर आप चाहें तो एक कंबाइंड एंट्री भी इसकी पोस्ट इस तरीके से कर सकते हैं। ये समझ में आई बात आपके? इसमें किसी को कोई डाउट? सर ऐसा कोई स्पेसिफिक रीजन होता है कि बस जस्ट रिकॉर्ड मेंटेन करने के लिए हम लोग करते नहीं, बस जस्ट रिकॉर्ड करने के लिए, इसका कोई स्पेसिफिक रीजन नहीं है बेटा, ठीक है? इसका कोई स्पेसिफिक रीजन नहीं है, इसको केवल हम कंबाइंड एंट्री इसलिए पोस्ट कर देते हैं क्योंकि सेम डेट पे एंट्री हो रही है और एक अकाउंट रिस्पेक्टिवली डेबिट हो रहा है क्रेडिट हो रहा है, तो अलग अलग एंट्री करने की जगह एक सिंपल जनरल एंट्री को पोस्ट कर सकते हैं, इसलिए इसको कंबाइंड जनरल एंट्री या कंपाउंड जनरल एंट्री कहते हैं, इसका कोई स्पेसिफिक रीजन नहीं होता। अच्छा ठीक, तो सर जैसे एक दो है तो वो तो हम कंबाइन कर सकते हैं, लेकिन जहाँ पे मल्टीपल ट्रांजेक्शन्स हो रहे हैं वहाँ पे तो अलग ही अलग करना बेटर होता होगा ना? नहीं बेटा, इसमें देखिए ध्यान देने वाली बात ये है कि ये एंट्री तभी पास होगी जब कोई एक पर्टिकुलर अकाउंट या तो डेबिट हो रहा हो या क्रेडिट हो रहा हो, मल्टीपल अकाउंट डेबिट क्रेडिट होंगे तो हम कंपाउंड जनरल एंट्री पास नहीं कर सकते, इसको हम तभी पास कर सकते हैं जब एक रिस्पेक्टिव अकाउंट डेबिट या क्रेडिट हो रहा होगा। जैसे मैं एग्जांपल देखिए, सेल्स अकाउंट कैश अकाउंट रिस्पेक्टिवली क्रेडिट हो रहा है दोनों में, तो यहाँ पर कैश अकाउंट कॉमन है इसलिए जनरल एंट्री पास हो गई। अगर यहाँ पर मान लीजिए सैलरी मैंने पे की होती बैंक के थ्रू और रेंट पे किया होता कैश, तो एंट्री पास नहीं हो पाती। मैंने चेक दिया मान लीजिए सैलरी का और कैश दिया, रेंट कैश दे दिया, तो इसकी एंट्री पास नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि कोई अकाउंट कॉमन नहीं है। जब तक एक कॉमन अकाउंट नहीं होगा तब तक हम कंपाउंड जनरल एंट्री पोस्ट नहीं कर सकते। बात समझ में आ गई आपको? अब नीचे लिखा भी है, टू मेक द कंपाउंड एंट्री इट इज नेसेसरी दैट ट्रांजैक्शन मस्ट बी ऑफ द सेम डेट एंड वन अकाउंट इज कॉमन। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है इसकी। कंपाउंड जनरल एंट्री तभी पास हो सकती है जब एक जो एंट्रीज हो रही है सेम डेट पे हो रही हो और एक अकाउंट में कॉमन होना चाहिए, चाहे वो डेबिट हो चाहे वो क्रेडिट हो। ओके, अब क्लासिफिकेशन ऑफ जनरल देखिए, जनरल कितने तरीके का होता है। जर्नल इज अ बुक विच ट्रांजेक्शंस आर रिकॉर्डेड इन क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर्स और डेट वाइज, अदरवाइज देयरफॉर इट विल बी प्रैक्टिकली डिफिकल्ट टू रिकॉर्ड इफ द नंबर ऑफ ट्रांजेक्शंस लार्ज। टू मेक द बेनिफिट ऑफ द डिवीजन ऑफ लेबर, जर्नल शुड बी डिवाइडेड इंटू नंबर ऑफ जर्नल्स। जर्नल कैन बी क्लासीफाइड इंटू द वेरियस स्पेशल जर्नल्स एंड जर्नल प्रॉपर। स्पेशल जर्नल आर ऑल्सो नोन एज स्पेशल पर्पस बुक्स। अब देखिए स्पेशल जर्नल्स क्या क्या होते हैं। स्पेशल जर्नल्स आर दोज जर्नल्स विच आर मेड फॉर रिकॉर्डिंग ऑफ ऑल द ट्रांजेक्शन ऑफ अ रिपीटेटिव नेचर ऑफ द पर्टिकुलर टाइप। फॉर एग्जाम्पल, ऑल कैश रिलेटेड ट्रांजेक्शंस मे बी रिकॉर्डेड इन वन बुक, ऑल क्रेडिट परचेज इन रिकॉर्डेड अनदर बुक एंड सो ऑन। दियर दीज आर, सबसे पहले कैश जर्नल और कैश बुक। Cash journal or cash book is meant for recording of all cash transactions, that is all cash received and all cash payment of the business. This book helps us to know the balance of cash in hand at any point of time. It is of two types: simple cash book,
it records only receipt and payment of cash. It is like an ordinary cash account. And second is bank column cash book. This type of cash book contains more than one column on each side for the book bank transactions. The book provides additional information about the bank transactions. You will learn more about the cash book in the lesson on cash book. अभी हम जो cash book पढ़ेंगे तो उसमें हम लोग इसको पढ़ सकते हैं आराम से. फिर purchase journal और purchase book. This journal is meant for recording all credit purchase of goods only as cash purchase of goods are recorded in the cash book. In this journal, purchase of other things like machinery, typewriter, stationery, etc. not recorded. Goods means articles meant for trading or the article with in which the business deals. अब देखिए purchase book में हम क्या note करते हैं? Purchase book में जितनी भी credit purchase होती है हमारी goods की उसको notes करते हैं, लेकिन इसमें वो goods note नहीं करेंगे जिसका हम trading नहीं कर रहे हैं. अगर हमने business के लिए machinery purchase की है, typewriter purchase किया, stationery purchase की, तो उसको बेटा हम purchase journal में note नहीं करेंगे. इसमें केवल उन्हीं goods को note करते हैं जिसके लिए हम business कर रहे हैं. फिर sales journal. This journal is meant for recording all credit sales of the goods made by the firm. Cash sales are recorded in the cash book and not in the sales book. Credit sale of the item other than the goods deal in like sales of old machine, furniture, machinery, etc. not entered in the sales journal. Purchase return or return outward journal. Whenever the goods are sold as per the specifications, the buyer may return these goods to the supplier. These returns are entered in the books known as purchase return book. It is also known as return outward journal, return outward book. Sales return or sales return inward journal. Sometime when the goods are sold to the customers and they are not satisfied with the goods, they may return these goods to the businessman. Such returns are known as sales return. Just like purchase return, they are also recorded in the separate book, which is known as sales return or return inward journal or return inward book. Biz receivable journal or biz receivable book. When goods are sold on credit, the date and period of the payment is agreed upon between the seller and the buyer. This is the duly signed by the both the parties. This written document is called a bill of exchange. For the seller, it is a bill receivable, and for the buyer, it is a bill payable. Bill receivable journal book and bills payable journal book are two journals prepared by the businessman. For example, Pranav sales good to the Gurangshi to sale rupees 5,000 payable after 3 months. A document is prepared containing three facts. These facts and duly signed by the Pranav and Gurangshi for the Pranav, it is a bill receivable, and she will record this transaction in the bills receivable book. For Gurangshi, it is bill payable, and she record the transaction in her bill payable book. ठीक है, bill payable journal. This is a journal which record all the those bills which kept for the firm has been accepted for the making payment of the last date. Next one is journal proper. अब इसमें बेटा हम वो एंट्री पास करते हैं जिसकी एंट्री सारी बुक्स में नहीं हो पाएगी, ना कैश बुक में हो पाएगी, ना परचेज बुक में हो पाएगी, ना सेल्स बुक में हो पाएगी, ना रिटर्न इनवर्ड बुक में हो पाएगी, ना रिटर्न आउटवर्ड बुक में हो पाएगी. इन सबको हम कहाँ पर पोस्ट करेंगे? उसको जर्नल प्रॉपर में पोस्ट करेंगे. This journal is meant for the recording all transactions for which no special journal entries has been maintained in the book business. Therefore, in this journal, all such transactions are recorded which do not occur frequently, and for those transactions, no separate special journal entries are required. For example, if machinery is purchased on credit, it will be recorded in the journal proper, because in the cash book, we will record only cash transactions of business machinery. Similarly, many other transactions which do not find their place in the special journal will be recorded in the journal proper, such as इसमें कौन कौन सी entries आएंगी? Outstanding expenses की, prepaid expenses की, income received in advance की, ये सब हमारी entries इस case में आएंगी. Accrued income, interest on capital, depreciation, credit purchase and credit sale of fixed assets,
बैड डेट्स एंड गुड्स टेकन बाय द प्रोप्राइटर फॉर पर्सनल यूज. इन सबकी एंट्री हम कहां पर पास करेंगे? इन सबकी एंट्री हम पास करेंगे जनरल प्रॉपर में. तो ये हमारे सब डिवीजन ऑफ जनरल होता है, जो जनरल को एसेस करने के लिए जो लार्ज स्केल ऑफ बिजनेस करने वाली फर्म्स हैं वो प्रिपेयर करती हैं. इतना आपका जनरल का पार्ट है. इसमें किसी को बेटा कोई डाउट है तो मुझसे भी आप डिस्कस कर सकते हैं. इसके बारे में अगर किसी को डाउट, हाँ बताइए सर. अभी जैसे आप एक स्लाइड बैक जाइए जिसमें दिखा है कि परचेस ऑफ मशीनरी का जो रिकॉर्ड है वो भी जनरल प्रॉपर में रिकॉर्ड किया जाता है. मेरा क्वेश्चन ये है कि परचेस जनरल तो हम मेंटेन करते ही हैं, तो ये फिर मशीनरी परचेस प्रॉपर में किस लिए? हाँ देखिए, मैं आपको बता रहा हूँ, परचेस जनरल में मैंने आपको दिखाया भी, देखिए लिखा भी था कि जिन गुड्स का केवल हम ट्रेडिंग करते हैं, जिन गुड्स की हम ट्रेडिंग करते हैं केवल उन्हीं गुड्स की एंट्री हम जनरल परचेस जनरल में करेंगे, अगर वो क्रेडिट में परचेस किया गया तो. मशीनरी को मैं ट्रेड करने के लिए नहीं परचेस कर रहा हूँ. मशीनरी तो मैं अपने बिजनेस के जो वर्किंग एफिशिएंसीज को एनहांस करने के लिए हम लोग परचेस करते हैं, इसलिए उसकी एंट्री जनरल प्रॉपर में की जाएगी, ना कि परचेस जनरल में की जाएगी. हाँ ये बात अलग है, अगर मैं मशीनरी का मर्चेंट हूँ, मैं मशीनरी का ट्रेडर हूँ और मैं मशीनरी परचेस करता हूँ, तब उसकी एंट्री हम जनरल प्रॉपर में ना करके परचेज अकाउंट में करेंगे, क्योंकि हम उस केस में मशीनरी का बिजनेस कर रहे हैं. तो ये नेचर ऑफ बिजनेस पे डिपेंड करेगा कि कौन सी एंट्री हमारे जनरल प्रॉपर में होगी और कौन सी एंट्री हमारी परचेज बुक में होगी. ओके ओके, और किसी का कोई डाउट? और किसी का कोई डाउट है इसमें? ठीक है बेटा, फिर आज की क्लास में ओवर करता हूँ. ये स्लाइड मैं अभी शेयर कर दूंगा आपको, इसको एक बार आप लोग पढ़ लीजिएगा अगर किसी का कोई डाउट नहीं है तो. और एक बार अपने स्टडी मटेरियल को जरूर रीड कर लीजिए, क्योंकि मैंने स्लाइड में तो बहुत इसको कॉम्पैक्ट किया हुआ है, और अगर आप उसको स्टडी मटेरियल से पढ़ेंगे तो आपको ज़्यादा इसमें एलेबरेशन मिलेगा चैप्टर का. ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसलिए इसकी जरूर से इसकी स्टडी कर लीजिए, क्योंकि जो भी एंट्री आप पास करेंगे. हाँ सर, एक बार नॉमिनल अकाउंट और रियल अकाउंट वाला एक बार थोड़ा सा ब्रीफ कर दीजिएगा. देखिए नॉमिनल अकाउंट में जितनी भी हमारी इनकम्स होती हैं, जैसे इनकम क्या होंगी, जैसे मान लीजिए मुझे रेंट रिसीव हुआ या कमीशन रिसीव हुआ या मैंने सेल्स किया या मुझे इंटरेस्ट रिसीव हुआ, ठीक है, डिविडेंड रिसीव हुआ, ये हमारी इनकम का पार्ट है. तो ये नॉमिनल अकाउंट में जाएगा. कोई भी इनकम, कोई भी एक्सपेंस, कोई भी प्रॉफिट या कोई भी गेन या लॉस, वो हमारे नॉमिनल अकाउंट में जाएगा. रियल अकाउंट में केवल जो हमारी असेट्स हैं, जैसे मशीनरी, लैंड एंड बिल्डिंग, ठीक है, कैश, फर्नीचर, ये सब हम रियल अकाउंट में पोस्ट करेंगे. रियल अकाउंट टू टाइप्स के होंगे, एक होगा टैंजिबल रियल अकाउंट और एक होगा इंटैंजिबल रियल अकाउंट. टैंजिबल रियल अकाउंट क्या होंगे? ऐसी अकाउंट्स रिलेटेड होंगे या ऐसे असेट्स रिलेटेड होंगे जिनको हम टच कर सकते हैं और जो है इनका कोई फिजिकल एग्जिस्टेंस होता है, जैसे मशीनरी, व्हीकल, ठीक है, टाइपराइटर वगैरह वगैरह. और इंटेंजिबल क्या होते हैं? जिनका कोई स्पेसिफिक शेप नहीं होता, ठीक है, लेकिन की मार्केट वैल्यू होती है, जैसे कॉपीराइट, ट्रेडमार्क, गुडविल, ठीक है, पेटेंट राइट, ये सब हमारे इंटेंजिबल रियल अकाउंट के पार्ट्स. ओके ठीक है. ओके, मतलब जैसे अगर कोई लैंड अगर सेल की है, कोई बिल्डिंग अगर सेल की है, तो वो सब तो नॉमिनल में जाएगा ना? कोई अगर जैसे लैंड हो गया या कोई फ्लैट, बिल्डिंग सेल करना नॉमिनल में नहीं जाएगा. बिल्डिंग सेल करने में अगर आपको प्रॉफिट हुआ तो वो नॉमिनल अकाउंट में जाएगा. जैसे एग्जांपल देता हूं आपको, मान लीजिए आपने एक लैंड परचेज की थी या बिल्डिंग परचेज की, मान लीजिए 150,000 रुपीस की, और उस आपने लैंड को 250,000 में सोल्ड कर दिया, तो उस केस में क्या होगा? 150,000 जो लैंड अकाउंट का है वो लैंड अकाउंट में जाएगा, 1,00,000 रुपए जो आपको प्रॉफिट हो रहा है वो प्रॉफिट लॉस अकाउंट के थ्रू जाएगा नॉमिनल अकाउंट में, और जो लैंड सेल करने पे आपको पैसे मिलेंगे, कैश मिलेगा, कैश आपके कैश अकाउंट में जाएगा. तो एंट्री पास होगी कैश अकाउंट डेबिट 250,000 रुपीस से टू लैंड एंड बिल्डिंग अकाउंट 150,000 रुपीस टू प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट 1,00,000 रुपीस. लैंड एंड बिल्डिंग सोल्ड करने पे जो प्रॉफिट होगा वो नॉमिनल अकाउंट में जाएगा. लैंड एंड बिल्डिंग सोल्ड करने का प्राइस नॉमिनल अकाउंट में नहीं जाएगा, उसमें नहीं जाएगा, रियल अकाउंट में बेटा. ये ठीक है, अभी आप चैप्टर को पढ़िएगा, कोई डाउट अगर होगा तो नेक्स्ट क्लास हम लोग उसको डिस्कस कर लेंगे. फिलहाल मुझे तो नहीं लगता अभी किसी को कोई डाउट है, तो मैं आज की क्लास ओवर करता हूँ. स्लाइड में शेयर कर दूंगा आपको, एक बार उसको भी पढ़ लीजिएगा, फिर स्टडी मटेरियल को भी पढ़ लीजिएगा. ओके, तो मैं क्लास ओवर करता हूँ.
थैंक यू सर. थैंक यू सर.